कहाँ उतरोगे भैया? चलो उधर ही चलेंगे। पहुंच जाएंगे क्या? पानी में से कूद के चलेंगे। चलो पानी में से तैर लेंगे, पानी में भी है ना। पहुंच गए आराम से। एक स्कोर और आ रही शायद। और कहाँ उतरे अपन यार? यहाँ पे तो कोई घर भी नहीं है। हो गया, गन तो दे दो यार मेरे को। ये तो खाली खंडर है गाड़ी। अरे सिर दर्द कर रहा है, पता नहीं क्या। ज्यादा खेल लिए थे मैंने। ये इधर आ जाओ। यार आंखें दर्द करने लग गए। मैं लास्ट राउंड खेल के सोऊंगा यार। ओ भाई गाड़ी लेके मत भगो, हम भी चलेंगे बाद में। रुक के चलो। अरे रुक जाओ भाई, हॉर्न मत बजाओ। अरे कहाँ? रुको, मैं आ रहा हूँ तुम्हारे पास। इधर लेके आओ, इधर लेके आओ। रुको ना यार, रुको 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 रुको। अरे रुको तो सही। बैठ जाओ, बैठे रहो। यार देख लूंगा मैं। एटीएम था क्या यहाँ पे? मेरे को पता ही नहीं था। बैग मिल गया। गुल्लू ले लेता हूँ। गुल्लू मिल गया। 4 गुल्लू हो गया मेरे पास। गुल्लू लो गया कोई? नहीं, जिसके पास नहीं है वो मेरे पास आ जाए। है, सबके पास है। गुल्लू दो, लो ऐसा करो। 3 नंबर को तो मिल गया भाई, वो स्टार है भाई। बंदा है क्या? ऐसे चला रहे हो?
यार गाड़ी मत चलाओ, मेरे को गाड़ी से सम दिखता है भैंस के टांग। कोई और भी लेके घूम रहा है गाड़ी यहाँ पे यार। पूरी गाड़ी को तोड़ो इनको, यहाँ पे गाड़ी तोड़ो, सब गाड़ी तोड़ो इनकी। हाँ यार बहुत देर हो गई इनको यार। इधर आओ भैया, ऊपर चलते हैं, ऊपर इधर मिलेंगे बंदे अगर होंगे तो। वो जॉन आ गया यार। 2 नंबर भैया कहाँ गए आप यार? नेट शुरू हो गया आप कहाँ? तो जॉन के अंदर क्यों जा रहे हो यार? आ जाओ फुल यहाँ पे से। अरे यार ये 3 नंबर के बड़ा शौक है गाड़ी चलाने को यार। आओ इधर आओ अभी। भैया रुको रुको, हमको बिठाओ यार। भैया रोक के चलो यार, अलग मत भगो यार। हम भी यार हमारे पैर दुख गए यार। पैदल चलते चलते हम तो इतनी यात्रा कर ली बहुत ज्यादा यार। दो नंबर 4 नंबर जल्दी आ जाओ। मैं इसकी गाड़ी को रिमांड में ले लेता हूँ थोड़ा देर। अबे टूट जा साली, आजा भाई। तीन नंबर जल्दी चढ़ जा, 3 नंबर भाई जल्दी। भाई 4 नंबर 2 नंबर रुक के तो चलो थोड़ा यार, हम भी आ रहे हैं यार। इस बार चारों के चारों आराम से ठोकेंगे। कहाँ है बंदा? ऊपर है नीचे? मार दिए? बम है क्या आपके पास? मार दिए?
अबे और है क्या बंदे? कहाँ से ऐसे चला रहे हो? अबे और बंदे भाई। कहाँ मारे? अरे कहाँ मार रहे हो यार? नीचे ही हो गया। भाई सिर दर्द करने लगो खतरनाक। भाई एक भी किल ना मिला मेरे को तो यार। भाई एक किल तो दे दो यार। ओ मिल गया, एक किल तो मिल गया। यार मैं डाउन ज्यादा हो रहा हूँ यार। मैं तो बाउंड्री भी लूट के नहीं आया भाई। मेरा बाउंड्री तो अंदर ही रह गया इसमें, और नहीं लूट के लाऊंगा मैं तो भाई। मैं यार जल्दी डाउन हो जाता हूँ। अबे एक किल चोरी हो गया मेरा यार। यार भैया किल चोरी कर रहे हो आप लोग कोई तो। ये जो लास्ट में लड़के आए थे ना, उसको मैंने डैमेज दिया था पूरा, और किसी ने एक गोली मार के मतलब किल चुरा लिया यार, बताओ। आ जाओ सब आ जाओ। ये ड्रॉप कौन मंगा रहे हो? अरे तो ड्रॉप तो आगे मंगवा लेता भाई। इधर बंदे होंगे, ध्यान रखना भैया सब। अभी फंसूंगा मैं फिर। ऊपर आने दो सालों को, कहीं तो आता है। ओ ये 3 नंबर गया यार। अबे कहाँ से पड़ रहे भाई? नीचे वहाँ पे पत्थर के पास में यार। हाँ थोड़ा आगे जाओ, आगे जाओ।
कहीं और भाग गया यार वो। अबे मैं तो भी चला रहा है कोई भाई। अबे रुक नहीं पा रहा मैं यार। वो तो मर गया, वहाँ का तो मर गया वो। यार वो है क्या आपके पास गुल्लू? गुल्लू नहीं है यार मेरे पास। हाँ अबे कहाँ भागा जा रहा है भाई? भैया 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 ओपी एकदम ओपी भैया ओपी। जब मेरे किल चोरी हो गए यार बहुत।